हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों फिर से मेरे चैनल पे आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। अभी आपकी वैकेंसी आई है सन स्टार प्रेसिडेंस फोर्ज लिमिटेड कंपनी में। जी हाँ दोस्तों, ध्यान रखें, इसमें केवल उन लोगों की भर्ती है जिन लोगों ने बीएमसी मशीन ऑपरेट की है। जी हाँ दोस्तों, ये केवल भर्ती बीएमसी ऑपरेटर के लिए है और ये कंपनी आपकी इकोटेक थर्ड ग्रेटर नोएडा में है। इसमें आपकी सैलरी 13,000 से 15,000 तक रहेगी और डेली 4 घंटे ओवर टाइम मिलेगा। तो फ्रेंड्स, ये भर्ती ध्यान रखें ऑफ रोल है और कॉन्ट्रैक्टर के थ्रू है, जिस कॉन्ट्रैक्टर का नाम है जेएसआई, मतलब जेएसआई कॉन्ट्रैक्टर। इकोटेक 3 ग्रेटर नोएडा में ये कंपनी है और ये भर्ती पूरी तरह से निःशुल्क है, इसलिए किसी प्रकार का कोई शुल्क किसी व्यक्ति को ना दें। तो फ्रेंड्स, मैं हूँ राजमासी और आपका अपने चैनल पे बेहद स्वागत करता हूँ। आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और ध्यान रखें इस वीडियो को पूरा देखें जिससे आप तक सही और पूरी जानकारी पहुँचे। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं जॉब के बारे में। तो ध्यान रखें, ये भर्ती जैसा कि मैंने शुरू में बताया था केवल बीएमसी ऑपरेटर वाले कैंडिडेट्स के लिए है और इसमें डिपार्टमेंट होगा आपका मशीन शॉप, जिसमें आपके लिए बीएमसी ऑपरेटर के पद पर चुना जाएगा, जिसमें आपकी सैलरी रहेगी 13,000 से 15,000 प्लस 4 घंटे ओवर टाइम डेली है। तो केवल वही बंदे अप्लाई करें जिन लोगों के पास बीएमसी मशीन ऑपरेट करने का कम से कम 2 साल का एक्सपीरियंस है। ध्यान रखें, इस कंपनी में बस नहीं है, कैंटीन अवेलेबल है और जो लोग इंटरव्यू देना चाहते हैं तो वो लोग अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ फोटोकॉपी जरूर लेकर आएँ। इसका इंटरव्यू आपका कल होगा 26 जून 2021 को सुबह 10 बजे से 12 बजे तक इसके इंटरव्यू चलेंगे। इंटरव्यू पता है प्लॉट नंबर 12, उद्योग केंद्र इकोटेक 3 ग्रेटर नोएडा। अगर किसी के लिए कोई प्रॉब्लम होती है देन आप व्हाट्सएप कर सकते हैं अनुराग या चिन्नू पर, जो जेएस कॉन्ट्रैक्टर के टीम मेंबर हैं। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आपके लिए वीडियो पसंद आए। वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें। थैंक यू सो मच गाइस। मिलते हैं नई वीडियो में नई जॉब की हायरिंग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।